जब पहली बार इन एनिमल्स के सामने मिरर रखा गया तो ये कंफ्यूज हो गई और उल्टी सीधी हरकतें करने लगी। जब पहली बार एक भालू के सामने मिरर रखा गया तो ये देखते ही उस पर हमला कर दिया क्योंकि उसे लगा कोई और उसके एरिया में घुस कर आया। नेक्स्ट, जब जंगल की राजा शेर को पहली बार मिरर रखा गया तो शेर सोच में पड़ा, बट यार सामने से दिख रहा है, जब पीछे जाओ कोई नहीं। मेरे साथ अन्याय हुआ है, मेरे साथ अन्याय हुआ है। जब एक बंदर के सामने मिरर रखा गया तो वो देखते ही एक दोस्त को बुला लिया, जैसे कह दिया, अरे दोस्त देख तो सही, ये कुछ ज्यादा गर्मी दिखा रहा है।